तो राम राम भाई सारे भाइयों ना। तो आज के ब्लॉग में भाई सारे भाइयों का स्वागत है। तो भाई हम आए थे खेत की तरफ। लो भाई अपनी बाइक ठीक करवा ली थी हमने। भाई आपको बताया था दोबारा ठीक करवा के मिलते हैं। देखो भाई, लो भाई टायर टूर गलवा दिया 110 नंबर, इंजन आंजन सब ओके करवा दिया। देखो भाई सारी ठीक करवा दी बाइक। चेक करो भाई, लुक चेक करो। लो भाई स्टार्ट कर दी। साउंड चेक करो भाई सिलेंसर की। बहुत अच्छा काम किया भाई, बहुत अच्छी लुक आ रही भाई। साउंड भी बहुत अच्छी आ रही भाई। लो भाई आगे से भी देखो, बहुत अच्छा